Life can often get repetitive and it's okay. Sabki zindagi roz roz ki bhagdaur mein thodi boring to ho jati hai. Aapka bhi man karta hai na ki city life se bhag ke kahin jungalon mein, haryali mein ya pahadon ki wadiyon mein apne aap ko kho do. Well, today I'm gonna take you to one such place. Welcome to Jim Corbett. Ek nahi, teen beer. Char. Beer. Four. Hi guys and welcome to my YouTube channel with a different view of course. Behind me you can see the river Kosi and my resort where I'm staying. I'm going to share everything with you guys. I am here in Jim Corbett National Park and trust me, it is so beautiful. I did not expect this at all. So make sure you watch this video till the end because I'm going to share a lot of things. Where I'm staying, what is the budget, what are the facilities here. What you can do in Jim Corbett mein. And trust me, it's not just jungle safari. And yeah, there are a lot more details, kuch rules and regulations bhi hai is jagah ke, because of course this is a national park and we are the guests. And if you like this video, give it a big thumbs up and subscribe to my channel. So let's start from the beginning. I was at the Riverview Retreat mein, which is spread over 8 acres and here are 95 se upar aise private cottages hain, jisme se ek tha hamara ghar agle 3 dinon ke liye. नोएडा से एक लंबा सफर करने के बाद जैसे ही मेरी गाड़ी यहाँ के पार्किंग लॉट में घुसी ना, मेरी सारी थकान यहीं उतर गई थी. द लश ग्रीनरी, द कंट्री साइड कॉटेज सेटिंग, चिड़ियों का चहचहाना और पेड़ों के पत्तों वाली आवाज जब बंदर इधर से उधर उछलता है, बस इन्हीं कुछ आवाजों से हमारा स्वागत हुआ. यहाँ पर रहना ही अपने आप में एक एक्सपीरियंस है एंड लेट मी टेल यू व्हाई. इस प्रॉपर्टी के एक तरफ बहती है रिवर कोसी, जहाँ आप कभी भी वॉक करके जा सकते हो and you can touch and feel the water. On the other side, you'll find this unhindered view of Kumaoni Hills from the riverside restaurant and Sitabani Forest Reserve across the river. So the sunrise happens here around 6:50 to 7 a.m. So pro tip guys, if you want to have the best views, just wake up a little early and come right, sit right next to the Kosi River here. There is a deck and you can just walk down and sit one of the stones there and you get the most beautiful views. I mean, the sun rays hit the river and it is so beautiful and breathtaking. It's worth waking up early in the morning. And you know what? You'll not even realize how much time you have spent here just by looking at the views. I cannot wait to show you what's next. सबसे पहले तो मैं आपको अपना कॉटेज टूर दे देती हूँ, बिकॉज ये नहीं किया तो एम आई रियली अ यूट्यूबर. एंट्री करते ही सामने है हमारा लिविंग एरिया, जहाँ प्रॉब्लम हम आज शाम को बिग बॉस देखेंगे. और एस्थेटिक अगर देखा जाए तो काफ़ी वाइल्ड लाइफ और जंगल इंस्पायर्ड है, विच यू कैन सी इन द स्मॉल लिटिल डिटेल्स हियर एंड देयर. बिहाइंड द लिविंग एरिया वी हैव अ स्मॉल डाइनिंग सेटअप एंड राइट अराउंड द कॉर्नर वी हैव दिस ह्यूज बैल्कनी, जो मैं आपको अब दिखाऊंगी. So basically this place is huge and यहाँ आप आराम से शाम को खड़े होकर अपनी चाय या कॉफ़ी इंजॉय कर सकते हैं और बाहर के नज़ारे देख सकते हैं. एक छोटा सा किचन भी है, विच इज़ रियली कन्वीनियंट इफ़ यू आर ट्रैवलिंग विद अ फैमिली. तो अब मैं दिखाऊंगी आपको पहला बेडरूम एंड दिस इज़ द प्लेस वेयर आई एम स्लीपिंग टू नाइट. एंट्री करते ही सामने एक बड़ा सा मिरर है और डेस्क और चेयर है जहाँ आप काम कर सकते हो. मैंने अपने सनग्लासेस फैलाए हुए हैं. हाई. And right in front there is a small little nook जहाँ आप बैठ के enjoy कर सकते हो a cup of coffee. बाहर का view भी बहुत अच्छा है, पर मैंने अभी curtains shut कर रखे हैं. Anyway, I find this room really cozy. The color palette is so good and that's my bed. I'm probably gonna sleep now. तो दिन डूबने से पहले जब मेरी नींद खुली तो मैंने सोचा कि थोड़ा और property explore करते हैं. And to my surprise, यहाँ तो अच्छे खासे recreational spots थे. तो मैंने और मेरे पार्टनर ने सोचा कि चलो थोड़ी देर टेबल टेनिस खेलते हैं. एंड ट्रस्ट मी, नन ऑफ अस नो द रूल्स. आई थिंक दैट्स द ब्यूटी ऑफ एंजॉयिंग द स्लो लाइफ. यू डोंट केयर अबाउट विनिंग और लूजिंग, यू जस्ट लिविंग इन द मोमेंट. Nearby
नियरबाई टूरिस्ट अट्रैक्शंस की बात करें तो यहाँ पर धनगढ़ी म्यूजियम है, कॉर्बेट वाटरफॉल, गर्जिया टेम्पल एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट कॉर्बेट जंगल सफारी। तो शुरुआत करी हमने म्यूजियम से एंड अनलाइक द अदर म्यूजियम विजिट्स दिस वन वाज क्वाइट एडवेंचरस। फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, मीट आवर नेचुरलिस्ट मिस्टर मनमीत सिंह। अब आप पूछोगे नेचुरलिस्ट क्या होता है, तो लेट मी जस्ट टेल यू कि नेचुरलिस्ट इज अ पर्सन हु स्टडीज नेचुरल वर्ल्ड, प्लांट्स, एनिमल्स, देयर बिहेवियर, रिलेशनशिप ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। काफ़ी इंटरेस्टिंग है ना। ओके, सो हम मुद्दे की बात पर आते हैं। तो रास्ते में हमको मनमीत जी ने इस जगह के रूल्स से अवगत कराया, जैसे कि सनराइज के पहले और सनसेट के बाद यहाँ पे बाहर घूमना अलाउड नहीं है। वी हैव रीच द नेशनल म्यूजियम एंड द टिकट फॉर एंटरिंग द म्यूजियम एंड विटनेसिंग एवरीथिंग हियर इज 100 rupees पर पर्सन। तो हम हैं धनगढ़ी म्यूजियम में, विच इज़ एट द मेन एंट्रेंस ऑफ धिकाला जोन, और इन लोगों का कहना है कि टाइगर की बेस्ट साइटिंग धिकाला जोन में ही होती है। अगर आप प्राइवेट जिप्सी नहीं बुक करना चाहते तो आप ऐसे कैंटर में भी जा सकते हैं, इट इज़ मोर इकोनॉमिकल दैन बुकिंग अ जिप्सी फॉर सफारी। The museum throws light on the life and journey of the famous hunter Jim Corbett. Some of the soul-stirring displays include the hunted wild animals in glass enclosures having the heads of tigers and wild elephants. The museum is standing firm on its ground since man-eating tigers have been in the existence. वर्चुअल रियलिटी और साउंड इफेक्ट्स की वजह से ये म्यूजियम एक्सपीरियंस काफ़ी रियल लाइफ एक्सपीरियंस जैसा लगता है। हमको ऐसा कोई टाइगर मिल गया तो व्हाट आई गोना डू, आई गोना कम बैक? नो, बट दिस वन इज रियली रियली बिग वन, आई हैव टू शो यू गाइस। मतलब ये बहुत बड़ा है यार, ये हम ये खड़ा हो जाएगा तो ऐसे दो इंसानों के बराबर इसकी हाइट होगी। हमारा अगला पड़ाव है गिरिजा देवी टेम्पल। दिस टेम्पल इज सिचुएटेड ओवर अ लार्ज रॉक इन द कोसी रिवर एंड वॉज नॉट नोन बाय मैनी टिल 1940s. However, the temple, which is over 150 year old, is not only a hotspot for devotees, but it is also an attraction for bird watchers who visit the area to spot some rare species, including the Himalayan kingfisher. मंदिर पहुंचने से पहले इनसे तो मिलिए। मंदिर में पहुंचने के लिए हमें कोसी नदी को इस पुल के जरिए क्रॉस करना होता है। आप सामने जैसे देख सकते हैं काफी भीड़ होती है और बहुत सारे लोग तंबू लगाकर यहाँ पे पूजा की सामग्री भी बेचते हैं। हाउएवर, सब लोग यही एडवाइस करते हैं कि आप सनसेट के पहले ये मंदिर विजिट कर लें, क्योंकि उसके बाद आसपास जंगल होने की वजह से वाइल्ड एलिफेंट्स आ जाते हैं और वो सब कुछ तोड़ देते हैं। इसीलिए ये बेचारे तंबू वाले शॉपकीपर्स भी अपना सारा सामान बक्सों में भर के जाते हैं। Like many famous places, this temple also has a tale associated with it. तो यहाँ के locals ने हमें ये कहानी कुछ इस तरह बताई। बाढ़ आने से पहले, करीब 150 से 200 साल पहले, एक संत महाशय को एक सपना आया। उन्होंने देखा कि पानी के बहाव के साथ कुछ आ रहा है जो उन्हें रोकना है। अगले दिन इस एरिया में बहुत बड़ा बाढ़ आया और उन्होंने देखा कि एक बड़ा सा पहाड़ पत्थर का और मिट्टी का एक जगह कलेक्ट होता जा रहा है। He then meditated to stop the mountain on that place itself. Since then, the mountain is standing there at 100 meters tall, where people established idols that later came to be known as Garjiya Temple. Welcome to JIMCORBETT.